Assalamu alaikum, this is Amna, you're watching Hot Talk and I have with me today Faryal Mehmood. मैंने कोई beat around the bush नहीं किया कौन आ रहा है कौन जा रहा है इसलिए कि मैं इनको personally तो नहीं जानती अभी तक but professionally और social media पर जो इनका persona है I've always found that very intriguing. Faryal is somebody who comes across as a very disciplined, very determined, very opinionated and very unapologetically opinionated person which is not easy to find these days. Hamare artists jo hain usually ghabrate hain baatein karne se sach bolne se. So she comes across as an artist who's very true to herself. She's never held back. Incidentally, that's also the character she's playing these days in Rakib Se, Insha. Also somebody who's opinionated, who's very determined, who has a personality, a persona, is not afraid to say what she wants to say. How much of that similarity are we going to find today? There's a lot of similarity, and the first time I read the script, that was an experience within itself. और फिर मैंने इंशा को पढ़ा, and इंशा was just so me. And then काशिफ भाई spoke to me. He's like, तुम्हें कुछ नहीं करना है, तुम्हें तुम होना है, बस तुम्हें तुम behave करना है और कुछ भी नहीं. I was like, I can do that. मगर ये आसान था, मुश्किल था? क्योंकि एज अ पर्सन लाइक एज एन इंडिविजुअल एज फरियाल आई हैव अ लॉट ऑफ बॉडी लैंग्वेज आई एम वेरी ऑल्सो लाउड एट सम टाइम्स आई लाफ आउट वेरी वेरी लाउड एंड वो अपने आप को कलेक्ट करना और वो एक ऑब्वियसली मैं अपने आप को उतना ज़्यादा हेड स्ट्रॉन्ग और उतना ज़्यादा संभला हुआ फील नहीं करती जितनी इंशा थी बिकॉज शी इज जस्ट शी हैज एवरीथिंग फिगर्ड यू नो वो बल्ब भी ठीक कर रही है वो बिल्स भी दे रही है वो मैकेनिक मुझे मैकेनिक करवाती हूँ मैं खुद करवाती हूँ लेकिन जैसे ही ये गाड़ी का कोई मसला आता है मैं पहले रोती हूँ फिर करती हूँ और मैं गो माय गॉड नॉट अगेन यू नो सो आई एम दैट काइंड ऑफ अ पर्सन बट इवेंचुअली आई स्टिल हैव टू डू इट गेट इट डन माई सेल्फ यू नो सो She was so calm and collected and you know like she knows what she wants and I loved it. I was like ye mujhe pehli dafa ek aisa script mil gaya hai jisme ek ladki jiski apni ek zindagi hai jo padh ke doctor ban chuki hai ghar bhi sambhal rahi hai ammi abbu unka ek ajeeb sa relationship ghar mein mehman aa gaye hain unka lihaz bhi kar rahi hai uske karne ka dil nahi cha raha hai lekin lihaz kar rahi hai kyunki wo ghar ke mehman hai aur kyunki wo itni badi ek history hai to wo she is handling all of that drama and she is also handling abdul abdul ki shirt abdul ka kya naam hai bills uska apartment uska ye उसके कॉम्प्लेक्सेस और इनसिक्योरिटीज एग्जैक्टली ऑल्सो थेरेपी भी हो रही है साथ अब्दुल की मतलब वी एज वुमेन आई थिंक लव टू टेक ऑन सो मच एंड वी स्टिल डोंट गेट टायर्ड एंड इट्स अमेजिंग आई सी वुमेन डू सो मच इन वन टाइम एंड इट्स अमेजिंग सो To portray a girl that is doing all of this and still is not a negative girl who does exactly. this and that, exactly. you know, मिस को तो मैं बताऊंगी उसको तो मैं कुछ भी ऐसा नहीं है जो है वो बहुत मुंह पे है If she's sarcastic, she has a really good dark sense of humor. I love it, जो इंशा का humor है और I think वो सारे ही characters में बीगुल ने अपना अपना एक humor दिया हुआ है जो कि I love but इंशा का बिल्कुल नीचे वाला एक dark सा humor बिल्कुल undertone है undertone that was obviously different from my body language on the set everyone would make fun of me कि तुम टांगे खोल के क्यों चलती हो मैं वैसे नहीं चलती हूँ मैं इंशा की तरह चल रही थी they didn't understand that Eventually, now I think even the team I was working with understands what I was doing because there were a few things that obviously Kashif bhai and me sat on and decided over and over and over again right before every scene. But there were a few things that were just within me and I was like, let them say whatever they're saying. I know ki insha kaise chalti hai. Insha kaise chalti hai. Insha aise chalegi.
इनसे लड़कियों की तरह यूं यूं नहीं चलेगी, उसको तो कोई बाहर पर छेड़ना शुरू कर देंगे लोग, यू नो. शी वॉक्स लाइक अ मैन एंड एवरीवन केप्ट टीचिंग मी, नो लड़कियों की तरह चलो, एंड आई एम लाइक आई नो हाउ टू डू दैट, बट लाइक यू नो अ लॉट ऑफ थिंग्स आई केप्ट विद इन माई सेल्फ. एंड बीच बीच में मुझे बहुत डर भी लगा कि मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मैं तो एक्टिंग कर ही नहीं रही हूँ. ये सब तो बहुत अच्छे अच्छे एक्टर्स हैं, मतलब ये तो लेजेंड्स हैं, मतलब यू नो यू आर गोना सी देयर आर इंटेंस सीन्स विद द मैनेजर्स ऑफ माइन, एंड टू कीप दैट टोन एंड स्टिल डिलीवर एवरीथिंग एंड स्टिल बी एबल टू मैच और सम वॉट मैच हल्का पुल्का व्हाट ही वाज डूइंग, वो अपने आप बड़ी बात है फरियाल, बड़ी बात है. नुमान एजाज जैसे लेजेंडरी एक्टर, और बहुत लोग लेजेंड्स बन जाते हैं हमारी इंडस्ट्री में, मगर वो ट्रूली उन्होंने जितने मुश्किल रोल किए हैं, ही इज अ ब्रिलियंट ब्रिलियंट एक्टर, उनके साथ और हर सीन में तो मैं उनसे बदतमीजी कर रही हूँ, हर सीन में मुझे उनको आंखों में आंखें डाल के एक बात बोलनी पड़ती है कि आप अरे मकसूद साहब अरे यू नो, और वो इतनी कामली मुझे इतनी डिलीवर करनी पड़ती थी कि शुरू के कुछ सीन्स में मैं तो आई यूज्ड टू और इतने लंबे लंबे सीन्स आई डिड नॉट, आफ्टर द थर्ड ग्रेड मैंने उर्दू नहीं पढ़ी. मेरे लिए बीगुल का स्क्रिप्ट करना वाज अनदर लेवल. अच्छा यार, 6-7 साल हो गए उसमें स्क्रिप्ट पढ़ना, तो आगे हो गया. आगे शुक्र है, तभी तो मैं बीगुल तक, मैंने कहा हाँ ये होगा, ये हो जाएगा, हो जाएगा. थैंक गॉड बीगुल, काशिफ निसार, काशिफ भाई, और काशिफ भाई ने जिस तरह मुझसे करवाए मुझे शुरू के पोएटिक, जिसमें मैं पोएट्री बोल रही होती हूँ, एक वो कहानी सकीना और मकसूद साहब की और हाजरा और बहुत सारा, वो काशिफ भाई, देर वर टाइम्स दैट वी वर शॉर्ट ऑन टाइम एंड वी हैड टू डू द सीन बिकॉज वी वर लूजिंग लाइट एंड एवरीथिंग, आउटडोर के सीन्स एंड एवरीथिंग, ही वुड सिट विद मी एंड ही वुड फर्स्ट, पहले आसान करते थे पूरा पैराग्राफ, एक पैराग्राफ लेते थे हम, उसको पहले वो आसान करते थे और मुझे दिखाते नहीं थे, वो बुलवाते थे मुझसे, अब ये बोलो, अब ये बोलो, अब पूरा बोल के दिखाओ, मैं पूरा बोलती थी और इस तरह फिर मैं बोली जाती थी और मुझे याद हो जाता था और एंड आई वुड डिलीवर एंड द थिंग इज इवन आई वाजंट श्योर कि मैं ये उर्दू इस तरह कैरी कर पाऊंगी या नहीं, और या नहीं.